इंजन को फाइनली हमने स्टार्ट कर लिया है। स्टार्ट करने के बाद इसका साउंड मैं आपको सुना देता हूँ कि ताकि अच्छे तरीके से आपको भी समझ आए कि इसके अंदर किस किस्म की आवाज़ है। अस्सलामुअलैकुम, कैसे सब लोग खैरियत से हैं, ठीक ठाक हैं। आई होप सब ठीक ठाक और खैर से होंगे, सब मज़े में होंगे। तो जी आज का दिन स्टार्ट करते हैं अल्लाह का नाम लेके और आज की वीडियो आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। तो आज का टॉपिक मेरा होने वाला जी होंडा सिविक रीबर्थ 2016 मॉडल गाड़ी के ऊपर। और गाड़ी का हम क्या काम कर रहे हैं। गाड़ी मेरे पास आई है इंजन की कुछ प्रॉब्लम के लिए। कस्टमर बता रहे हैं कि जैसी गाड़ी को हम स्टार्ट करते हैं तो इंजन के अंदर काफ़ी ज़्यादा शोर आता है, लाइक इस तरह के जैसे कोई बेरिंग या कुछ चीज़ डैमेज है गाड़ी की। तो गाड़ी हमारे पास आ चुकी है, इसको कंप्लीटली करते हैं डायग्नोज। डायग्नोज करके सारी की सारी डिटेल आपको स्टेप बाय स्टेप शेयर करेंगे कि इंजन के अंदर कौन सा पार्ट डैमेज है, उसको हम चेंज करेंगे या उसको रिपेयर करेंगे या क्या करेंगे, वो कंप्लीट डिटेल आपको स्टेप बाय स्टेप शेयर करेंगे। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब लाइक और शेयर जरूर कर लें। साथ साथ बेल आइकन दबा लें ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियो तो ब्लॉग इससे जल्द आप तक पहुंचते रहें। तो बिना टाइम वेस्ट के चलते हैं गाड़ी के ऊपर। फाइनली हम आ चुके हैं गाड़ी के ऊपर और गाड़ी कौन सी है जी, होंडा सिविक रीबर्थ 2016 मॉडल गाड़ी है जो कि हमारे पास आई है इंजन की प्रॉब्लम के लिए। कस्टमर बता रहे हैं गाड़ी को जैसे स्टार्ट करते हैं तो इंजन में से एक अजीब सी आवाज़ आती है, लाइक जैसे किसी बैरिंग की हो या किसी किस्म की आवाज़ हो। तो गाड़ी को कम्प्लीटली करते हैं डायग्नोज करके कंप्लीट डिटेल आपको स्टेप बाय स्टेप शेयर करेंगे कि गाड़ी के अंदर किस किस्म की आवाज़ है। वो सारी की सारी चीज़ें आपको स्टेप बाय स्टेप शेयर भी करेंगे। गाड़ी हमने लिफ्ट अप कर ली है और लिफ्ट भी लग चुकी हैं और भी बनेट हुड ओपन करते हैं। बनेट हुड ओपन करने के बाद इसको CS किट फेंडर किट वगैरह लगाते हैं और अच्छे तरीके से आपको डिटेल में दिखाते हैं और सुनाते हैं कि इंजन के अंदर किसी किस्म की आवाज़ है, ताकि मैं अपने भाइयों को सब्सक्राइबरों को अच्छे तरीके से गाइड कर सकूं, ताकि अगर उनकी गाड़ी के अंदर भी अल्लाह ना करे इससे रिलेटेड इस किस्म की कोई आवाज़ आती है तो उनको आइडिया हो कि इस कंडीशन के अंदर या इस आवाज़ के अंदर कौन कौन से पार्ट चेंज करने पड़ेंगे या कौन कौन से पार्ट जो हैं वो रिपेयर हो सकते हैं। गाड़ी को स्टार्ट करने के बाद इंजन का साउंड मैं आपको सुना देता हूँ कि इंजन का साउंड कैसा है और जो बैरिंग है वो कौन सा बैरिंग आवाज़ कर रहा है। क्योंकि जैसी गाड़ी को हम स्टार्ट करते हैं तो ड्राइव बेल्ट के ऊपर इसकी आइडल पुली भी आती है, इसका ऑटो टेंशनर भी आता है, इसकी वाटर पम्प भी आता है, इसका कंप्रेसर, इसका अल्टरनेटर जनरेटर भी आता है। अब इसको अच्छे तरीके से डायग्नोस करते हैं कि इन सब में से कौन सी चीज़ हमारी ख़राब है जिसकी वजह से इतनी ज़्यादा बैरिंग की आवाज़ आती है। अब इसको अच्छे तरीके से आपको डायग्नोस करके आवाज़ भी सुनाते हैं। गाड़ी को स्टार्ट करके इंजन का साउंड मैंने आपको सुना दिया कि इसके अंदर किस किस्म की आवाज़ आ रही है। अब इसको डायग्नोजिंग वाला जो काम था हमने स्टार्ट कर दिया है। सबसे पहले इसका जो वाटर पंप है उसका बैरिंग आवाज़ कर रहा है, इसके साथ साथ इसका जो ऑटो टेंशनर है उसका भी बैरिंग आवाज़ कर रहा है। ये वाटर पंप हमारे पास आ चुका है, इसको जैसे ही हम रोटेट कर रहे हैं मतलब घुमा रहे हैं तो इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा आवाज़ आ रही है। अब वाटर पंप जो है 2016 मॉडल गाड़ी है, ये आवाज़ कर सकता है, लेकिन इसके जो फैंस हैं जो फिन्स हैं उनकी कंडीशन भी आप देख लें ये ख़राब क्यों हुए हैं। क्योंकि इस गाड़ी के अंदर कूलर नहीं है, इस गाड़ी के अंदर पानी डाला हुआ है। तो सबसे मेन वजह गाड़ी को ख़राब करने की, इंजन को ख़राब करने की होता ही पानी है। अगर आप कूलेंट इस्तेमाल करेंगे तो मेरे ख्याल से कभी भी आपको इससे रिलेटेड कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। ये हमारा आ चुका है ऑटो टेंशनर, ये भी ख़राब हो चुका है, इसका बैरिंग भी काफ़ी ज़्यादा आवाज़ कर रहा है। देखिए हमने गाड़ी को अच्छे तरीके से डायग्नोस किया है, जो प्रॉब्लम थी जो पार्ट ख़राब थे वो हमने चेंज करने का कस्टमर को कह दिया है। कस्टमर ने कहा ठीक है आप होंडा के 100% जेन्युइन पार्ट गाड़ी के अंदर फिट कर दें। ये आ चुका है हमारा ऑटो टेंशनर और ये आ चुकी है हमारे पास वाटर पंप इसका, क्योंकि वाटर पंप भी आवाज़ कर रहा है, इसके साथ साथ इसका ऑटो टेंशनर जो है वो भी आवाज़ कर रहा है। अब इससे रिलेटेड और भी काफ़ी सारी चीज़ें आती हैं, जैसे आइडल पुली भी आती है, इसका ड्राइव बेल्ट भी आता है, इसकी कंप्रेसर भी है और इसका जो अल्टरनेटर जनरेटर है वो भी हो सकता है। लेकिन वो सब चीज़ें हमारी बिल्कुल ठीक हैं, उनको हम चेंज नहीं करेंगे। जो पार्ट हमारे ख़राब थे जस्ट उनको ही चेंज करेंगे। पार्ट ख़राब के अंदर हमारा वाटर पंप है और ऑटो टेंशनर है, दोनों पार्ट होंडा के जेन्युइन हैं। बिल्कुल आप देख भी सकते हैं, क्योंकि कंपनी की में हम कोई भी इस तरह का पार्ट नहीं लगाते जिसमें कंपनी के ऊपर कोई भी किसी किस्म की बात आए। देखिए हम पार्ट की वारंटी भी देते हैं, 6 मंथ की पार्ट की वारंटी होती है। अगर पार्ट कंपनी से रिलेटेड कोई ख़राब हो या कुछ इस किस्म का हो, अगर आप लोकल पार्ट लेके आएंगे हम लगा दें, पहली तो बात हम लगाते नहीं, अगर हम लगा भी देंगे तो कंपनी के अंदर हम लोग किसी किस्म की कोई भी आपको वारंटी नहीं देंगे, चाहे वो 1 दिन चले चाहे वो 1 साल चले चीज़।
तो वाटर पम्प हमने होंडा का जेन्युइन पैकिंग से निकाल लिया है और मैंने आपको दिखा भी दिया है। और इसके साथ साथ आ चुका है हमारा ऑटो टेंशनर। वाटर पम्प आप देख सकते हैं बिफोर एंड आफ्टर बिल्कुल जेन्युइन है, होंडा का 10/10 ओके कंडीशन वाला है। और अब इसकी फिटिंग वाला जो काम है वो सारे का सारा स्टार्ट करते हैं और कस्टमर को गाइड करेंगे कि इसका जो टेंशनर है उस वो भी हमने चेंज कर दिया है। इसका जो कूलेंट है वो भी हम इसके अंदर डालें और इसका जो थर्मोस्टेट वॉल है उसको भी हम लाजमी चेक करें। अगर वो ख़राब है तो उसको भी हम चेंज कर दें। थर्मोस्टेट चेक करने के लिए हमने जैसे इसकी वाटर जैकेट ओपन की है तो थर्मोस्टेट की कंडीशन भी आपके सामने ही है। काफ़ी ज़्यादा रस्ट है और काफ़ी ज़्यादा इसकी हालत ख़राब है। इसको भी हम चेंज कर देंगे ताकि हमारे इंजन के अंदर किसी किस्म की कोई हीटअप प्रॉब्लम भी ना हो। क्योंकि कस्टमर कह रहे हैं कि जब हमने गाड़ी परचेज़ की थी तो उस टाइम गाड़ी कभी कभार हीटअप भी होती थी, हमें आइडिया नहीं था, लेकिन दोबारा गाड़ी हीटअप नहीं हुई। सम टाइम ये भी होता है कि थर्मोस्टेट वॉल जब स्टक होता है तब इस तरह की प्रॉब्लम आ जाती है। हमारा जो वाटर पम्प था वो भी फिट हो चुका है। वाटर पम्प के साथ साथ ऑटो टेंशनर जो था वो भी हमारा फिट हो चुका है। दोनों के दोनों पार्ट हमने चेंज कर दिए हैं। अब इसको कंप्लीट करके गाड़ी को करते हैं स्टार्ट। फाइनली सारा काम कंप्लीट करने के बाद हमारी गाड़ी बिल्कुल 10/10 ओके हो चुकी है। जितनी भी चीज़ें हमने ओपन की थी वो सारी की सारी फिट हो चुकी हैं और पार्ट चेंज के अंदर हमने इसका ऑटो टेंशनर और इसका जो वाटर पम्प था वो चेंज किया है, क्योंकि जो जो पार्ट ख़राब हैं जस्ट वही हमने चेंज किए हैं। बाकी कोई भी एक्स्ट्रा पार्ट कोई भी एक्स्ट्रा काम हमने नहीं किया है। गाड़ी का काम बिल्कुल 10/10 हमारा ओके हो चुका है। अब इसके अंदर कूलेंट वगैरह ऐड करते हैं। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था थर्मोस्टेट वॉल ख़राब था, वो भी हमने इसका चेंज कर दिया है। कोई कस्टमर ने कहा जो जो चीज़ें आपको ख़राब नज़र आ रही हैं वो आप चेंज कर दें, बाकी नेक्स्ट स्टेप के ऊपर हम कुछ काम इसके कर लेंगे। सारे का सारा काम कंप्लीट हमारा हो चुका है। अभी गाड़ी को करते हैं स्टार्ट। गाड़ी को स्टार्ट करके इसके फ़ैन वगैरह जो हैं उनको ऑटो मतलब ऑपरेट करेंगे ताकि हमारा कूलेंट लेवल बिल्कुल ओके हो जाए। और सबसे मेन बात जो है हमने आवाज़ सुननी है कि गाड़ी के अंदर किसी किस्म की अब आवाज़ है या नहीं है। और मैं आपको भी सुनाऊंगा कि इतना काम करने के बाद क्या इंजन की आवाज़ ख़त्म हुई है या नहीं हुई। अभी आप आवाज़ सुन सकते हैं। इंजन स्टार्ट करने के बाद मैंने आपको आवाज़ सुना दी है। गाड़ी हमारी बिल्कुल 10/10 ओके हो चुकी है। थैंक यू। सलामुअलैकुम। तो गाड़ी को डायग्नोस करने वाला जो काम था वो सारा का सारा हमने कंप्लीट किया। जब हमने गाड़ी को डायग्नोस करा पता चला कि सबसे पहले उसका जो वाटर पंप है उसका जो बैरिंग है वो आवाज़ कर रहा था, उसके साथ साथ उसका जो ऑटो टेंशनर था वो भी आवाज़ कर रहा था। तो कस्टमर को हमने प्रॉपर गाइड किया। कस्टमर ने कहा कि जो जो पार्ट इसके ख़राब है आप उसको चेंज कर दे ताकि मेरी गाड़ी बिल्कुल 10/10 ओके हो जाए जैसे कि जेन्युइन होती है। तो वाटर पंप भी हमने चेंज किया, उसका जो जो टेंशनर था वो भी हमने चेंज कर दिया। उसके साथ साथ उसका जो थर्मोस्टेट वॉल था वो भी काफ़ी ज़्यादा रस्ट से ख़राब था, जैसे उसके अंदर पानी चला हुआ था, वो भी हमने चेंज कर दिया। सारा काम कंप्लीट करके गाड़ी को ओके करके मैंने इंजन का साउंड भी आपको सुना दिया। गाड़ी हमारी बिल्कुल 10/10 ओके हो चुकी थी। गाड़ी ओके करके हमने कस्टमर को डिलीवर कर दी है। कस्टमर हमारे काम से बहुत खुश थे क्योंकि उनकी जो प्रॉब्लम थी वो हमने सॉल्व करके उनको गाड़ी डिलीवर कर दी है। आई होप आज की वीडियो और आज का व्लॉग आप सबको अच्छा लगा होगा। मज़ीद इस तरह की वीडियोज़ और व्लॉग्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर कर लें। साथ साथ बेल आइकन दबा लें ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियोज़ व्लॉग इससे जल्द आप तक पहुँचते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में इंशाल्लाह। तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़।